Assalamualaikum, dear students. I do hope that you people would be fine. I, Professor Muhammad Noman Faisal, welcome you people here on this platform of learning. And today's our topic is from first year English, and that is the oyster and the pearl. So let us start it. Here we will cover this topic that one act play from six perspective. First of all, we will discuss about author, then setting and characters, then theme and summary, then symbolism used in this play, and then short questions, and then we will do some vocabulary practice, means learning from past papers. So let us start here. So first of all, about author William Saroyan, and when was he born and where did he live, let us study. William Saroyan's lifespan was from 31st August 1908 to May 1891. It means he was a poet from the previous century, and his nationality and style, he was basically an Armenian American writer, means who was basically Armenian but born and lived in America, and he was a novelist, playwright and short story writer. That was his style of writing. Then his famous works, The Time of Your Life, then My Name is Aram, and then My Heart is in the Highlands. These are three of his many endless famous works. Now we will study something about setting and characters of the play. Setting. The whole play was basically performed at a barber's shop. Barber means ek hajam ki dukaan par ye sara play jo hai wo perform hua hai ji. And that was in a small town, and the name of the town was OK by the Sea. Agar hum name dekhen to bada ek unique sa name hai ji iska, OK by the Sea. Means jaise kisi ne kaha ho ki OK, everything is OK, everything is comfortable. Where is it comfortable? By the Sea, samandar ke किनारे. ये उस टाउन का नेम भी है जी. और सेकंड चीज जो है कि ये बिल्कुल एक समंदर जो है उसके किनारे पर ही वाकई एक टाउन है. इसके कैरेक्टर्स देखते हैं हम. तो इसका जो मेन कैरेक्टर है जिसकी शॉप पर, बार्बर शॉप पर ये प्ले होता है सारा परफॉर्म, ही इज हैरी वैन डुसन. एंड देन अब सेकंड मेन कैरेक्टर, दैट इज क्ले लाराबी, अ बॉय ऑफ 9 or 10 ईयर्स ओल्ड. And then Clark Larrabee. Clark Larrabee कौन है जी? Clay's father, who has left home after quarrel with his wife. मतलब वाइफ से झगड़ा हुआ और वो घर छोड़कर नाराज होकर गया हुआ है. Miss McKitchen है, new school teacher at OK by the Sea. She has just arrived at the school, at that town, and she is looking for a chance to teach, but the students are not interested neither in studies nor in the teacher. Then the fifth main character, that is writer. And who is writer? He is the man who comes for haircut and buys the oyster. And yes, at the end of the play, that writer, जो कि वहाँ बाल कटवाने आया हुआ है, वो उस oyster को, सीप को खरीद लेता है. सीप आपको पता ही है, अगर मैं थोड़ा सा explain कर दूँ कि सीप जो है वो phylum, अगर आप bio के students आपको पता होगा कि ये phylum mollusca में पाए जाते हैं, और इनके अंदर बाज़ुकात एक नेचुरल पर्ल जो है, एक मोती जो है वो ग्रो कर जाता है. और हमारा प्ले इसी बारे में कि सीप के अंदर एक मोती, द ऑयस्टर एंड द पर्ल. देन हमारा सिक्स कैरेक्टर है जी, जज एप्पलगार्थ. ही इज हैरीज फ्रेंड हु वंस जज्ड एनिमल्स एट अ कंट्री फेयर. और एनिमल जज करने की वजह से इसका नाम जज एप्पलगार्थ जो है वो पड़ जाता है. देन हमारे पास जो है हमारा मेन कैरेक्टर वाज़िक है. Wozzeck भी हैरीज फ्रेंड है, who repairs watches, radios, alarms, clocks and sells artificial jewelry there at that town, OK by the Sea. Next Greeley है, ये क्ले का फ्रेंड है. एंड देन Roxana है, that is Clay's sister. Now let us go through the theme and summary of this play. Theme में हम देखेंगे कि ये प्ले हमें असल में सिखा क्या रहा है, ये किस चीज को कवर कर रहा है, कहानी जो है वो किस लिए लिखी गई है, सेंट्रल आइडिया किस टाइप का है. तो लेट अस स्टार्ट. द प्लेस फुल ऑफ ह्यूमनिज्म. ह्यूमनिज्म मींस लविंग एंड अफेक्शन विद ह्यूमंस.
इंसान दोस्ती पर मबनी है जी, अगर सादा लफ्जों में बयान किया जाए, इट हैज़ अ लॉट ऑफ सेंटिमेंट्स विद अ लिटिल बिट ऑफ कॉमेडी, जज्बात ही जज्बात है। हैरी फील करता है लोगों के दुख को, गुर्बत को, और राइटर जो है जो एट द एंड वो $300 का वो ईस्टर खरीद लेता है बिना जो है, अगर आप देखें जाने कि उसके अंदर कोई पल होगा भी कि नहीं, सिर्फ हेल्प करने की खातिर, तो वो भी सेंटिमेंट्स रखता है गरीब लोगों की खातिर। एंड देन इट शोज फेथ इन बेसिक गुडनेस ऑफ ह्यूमन नेचर। हमें इस प्ले में जितने भी लोग नजर आ रहे हैं बाई नेचर बेसिकली वो सारे के सारे बहुत ही गुड हैं। देन इट टीच अस टू टेक लाइफ ईजी, देट वॉज ऑल्सो हैरीज फिलोसफी ऑफ लाइफ, दैट टेक इट ईजी वे, कि हर चीज़ को पुरसकून तरीके से लेना चाहिए। जिंदगी में परेशानियाँ होती हैं लेकिन उन परेशानियों से घबराने के बजाय उनको मुस्कुरा कर जो है उनका सामना किया जाना चाहिए। तो दैट इज बेसिकली वट वी हैव बीन टॉट इन दिस प्ले। लेट अस नाउ स्टार्ट समरी एंड द इवेंट्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्ले'स फादर हैज गॉन अवे फ्रॉम होम अ मंथ अगो आफ्टर मैनी कॉल्स विद हिज वाइफ फी। फी उसकी वाइफ का नाम है जी। ही इज वर्किंग एट सेलिनास। वो घर छोड़कर क्लार्क चला जाता है अपनी बीवी से लड़के, और वो वहाँ सेलिनास में जॉब कर रहा है। देन क्ले पुट्स एन एड इन द लोकल न्यूज पेपर रिक्वेस्टिंग हिज फादर टू कम बैक। वो एक इश्तिहार देता है, एक एड देता है अपने फादर को वापस बुलाने के लिए। देन हमारे पास मिस मैकेचन है जी, कम्स टू हैरीज शॉप फॉर अ पुडल हेयर कट। ये वहाँ न्यू टीचर है, अभी हमने करेक्टर में देखा, वो उसकी शॉप पर आती है बाल कटवाने। पुडल हेयर कट एक कर्ली टाइप का हेयर कट होता है जी, वैसे पुडल एक डॉग की जो है वो स्पीशी है, तो उसके बाल भी जो कि लॉन्ग कर्ली टाइप के होते हैं, तो वहीं से भी पुडल हेयर कट का नेम आया। वो स्कूल स्टूडेंट जो है वो उसको जो कि लाइक नहीं करते, सीरियसली लेते, सो शी वांट्स टू चेंज हर अपेयरेंस कम्प्लीटली। तो नेक्स्ट आते हैं जी इवेंट नंबर 4 पे। क्लार्क जो है वो विजिट करता है हैरी शॉप एंड गिव्स हिम $30 एंड आस्क हिम टू गिव मनी टू क्ले। $30 मीन्स उसको देता है कि वो क्ले को दे, और क्ले ताकि घर ले जाए। और रिटर्न टू सेलिनास ही टेक्स द न्यूज़पेपर विद हिम। जब वो सेलिनास की तरफ वापस जाता है, जाहिर है वो चूंकि घर जाना नहीं चाहता, बीवी से लड़ा हुआ है, तो वो न्यूज़पेपर जिसमें ऐड दिया हुआ है क्ले ने, वो अपने साथ ले जाता है। और एट द एंड वही जो है वो एडवर्टीजमेंट जो अखबार में पढ़कर वो उसको बीवी बच्चों का ख्याल आएगा और वो घर की तरफ रिटर्न करेगा। नंबर 5 जो है हमारे पास मैन है जी, हु इज अ राइटर। ही कम्स टू हैरीज शॉप फॉर अ हेयर कट। और ये वही शख्स है जिसने एट द एंड ऑयस्टर खरीदा था। क्ले कम्स टू हैरीज शॉप विद एन ऑयस्टर एंड क्लेम्स दैट देयर इज अ पर्ल इन इट। वो एक सीप लेकर आता है समंदर से, उसने ये सीप उठाया है उस दिन, और वो क्लेम कर रहा है कि इसमें एक मोती है। मिस मैकेचन डिनाइज हिज स्टांस, और मिस मैकेचन उसके उस व्यू पॉइंट को डिनाई करती है, और डिनाई करने का एक सॉलिड रीजन भी है, बिकॉज मिलियंस ऑफ पर्ल ऑयस्टर्स में से कोई एक ऑयस्टर हो सकता है जिसके अंदर कोई सीप हो, एंड देर इज वेरी वेरी लिटिल लाइकलीहुड कि दैट वुड बी दैट मिलियंथ ऑयस्टर दैट वुड हैव एनी टाइप ऑफ पर्ल इन इट। बट क्ले बिलीव्स दैट देर इज अ पर्ल, और वो बिलीव इसलिए करता है क्योंकि उसको रकम की जरूरत है, और दैट इज वाई ही इज थिंकिंग कि ये उसकी गुर्बत, उसके घर की गुर्बत और उसके फादर को वापस लाने में हेल्प करेगी। नेक्स्ट हम आते हैं जी, हैरी सेंड्स द चिल्ड्रन टू ब्रिंग वॉजिक टू ओपन द ऑयस्टर। वॉजिक वही वो जो वॉचेस वगैरह रिपेयर करता है, वो उसको बुलाता है कि सीप आके वो खोले। देन हम देखते हैं जी, हैरी टेल्स मिस मैकेचन दैट क्ले नीड्स मनी ओनली टू ब्रिंग हिज फादर होम एंड दे शुड हेल्प क्ले इन दिस रिगार्ड। तो वो उसको असल में आमादा कर रहा है कि हमें किसी ना किसी तरीके से क्ले की मदद करनी चाहिए, उसके बिलीव की बेस पर ही शायद उसको कोई ना कोई हेल्प आउट करना चाहिए। और देन द मैन, वो राइटर बेसिकली जो मैन वहाँ हेयर कट कटवाने आया है, वो एक राइटर है, टेल्स क्ले दैट ही वॉन्टेड टू बाय द ऑयस्टर। वो बताता है कि वो सीप खरीदना चाहता है, एंड ही बायज इट फॉर $300। देर इज वेरी लिटिल चांस ऑफ एनी पर्ल इन द ऑयस्टर, बट फॉर द मैन द होल थिंग इज अ पर्ल। मतलब कोई इम्कान है ही नहीं कि उसके अंदर कोई मोती हो, लेकिन फिर भी वो ये खरीदता है। रीजन उसके लिए ये पूरा मामला ही एक मोती है कि आप किसी की मदद कर रहे हो और ऐसे छुपा के मदद करें जैसे सीप के अंदर मोती छुपा होता है, तो उसके लिए ये पूरा मामला ही एक जो है वो पर्ल है। तो देन हमारे पास एट द एंड जो हैपनिंग होती है, क्लार्क कम्स बैक टू द टाउन आफ्टर रीडिंग एड इन द न्यूज़पेपर। सो दिस प्ले हैज
a happy ending, that everything that was raised in the play, that was made in the climax a difficult situation, that has been resolved in the end. वो सब कुछ एंड पर हल हो जाता है और एक हैप्पी एंडिंग होती है. तो सिंबॉलिक प्ले है जी, इसकी सिंबोलिज्म के एलिमेंट पढ़ते हैं. सबसे पहले सिंबोलिज्म होता क्या है जी? अ सिंबल इज अ साइन दैट रिप्रेजेंट समथिंग एल्स दैट इज इनविजिबल. कि एक साइन होता है जो किसी इनविजिबल चीज को की अलामत होता है, उसकी को रिप्रेजेंट करता है. जैसे आपने जो है पोइम द रेन पढ़ी है विलियम हेनरी डेविस की, तो उसमें रिच लीव्स जो है वो अपर लीव्स जो है वो रिच पीपल के सिंबल्स बने हुए हैं, रिच लीव्स बने हुए हैं, और जो लोअर लीव्स हैं वो भी एक सिंबल है, वो भी एक साइन है. और वो किसका साइन है जी? वो बेसिकली पुअर पीपल का सिंबल है, दैट गेट लेस क्वांटिटी एंड लेस क्वालिटी ऑफ लाइफ देन द पीपल हु आर अपर हु आर रिच. तो लेट अस सी व्हाट टाइप ऑफ सिंबलिज्म हैज बीन यूज्ड इन दिस प्ले. तो दिस प्ले इज फुल ऑफ सिंबल्स. फर्स्ट सी सिंबलाइजेस लाइफ. सी है जी इसके अंदर, ओके बाय द सी, तो वो जिंदगी की अलामत है. लाइफ इज एज डीप एंड वास्ट एज सीज, कि जिंदगी भी उतनी गहरी है, उतनी वसी है जितना समंदर होता है. मतलब जिंदगी के भी नशेबो फराज हैं और जिंदगी के अंदर भी बहुत सारी जो हैं चीज़ें जो हैं वो छुपी होती हैं और जिनको हमने किसी ना किसी तरीके से रिजॉल्व करना है. देन नेम ऑफ द स्मॉल टाउन, ओके बाय द सी, सिंबलाइज द नोशन दैट लाइफ इज इन परफेक्ट बट बाई टेकिंग इट ईजी इट कैन बी फन. ओके एवरीथिंग इज करेक्ट, ओके परफेक्ट. तो ओके जो है समंदर के किनारे होना मीन्स आप एक गांव में हैं, एक छोटे से इलाके में, बट यू आर फीलिंग कंफर्टेबल. तो ये भी जिंदगी के सुकून की अलामत के तौर पर लिया गया है. देन जो ऑयस्टर है सिंबलाइजेस द होप ऑफ ब्राइट फ्यूचर. रीजन के आज आपके पास जो नहीं नजर आ रहा आपको, फ्यूचर में हो सकता है उसी के अंदर से कोई ना कोई चीज आपके लिए बड़ी फायदेमंद निकल आए, जैसा सी कोई मोती दे सकता है आपको. एंड हैट्स दैट वेरी हैरी वेयर्स आर द सिंबल्स ऑफ डिफरेंट मूड्स. हैरी के पास डिफरेंट किस्म की हैट्स हैं अपनी शॉप में, जिनको वो मुख्तलिफ मूड्स के मुताबिक पहनता है, तो वह हैट्स भी उसके मूड्स की सिंबल हैं. आते हैं जी इसके शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ. ये प्ले सबसे ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चंस रखता है स्टूडेंट्स, लेकिन आपने उससे परेशान नहीं होना. मैंने जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके ऊपर वर्ड इम्पोर्टेंट लिख दिया है. अगर आप ये 40 क्वेश्चंस हैं यहाँ, तो अगर आप ये 40 आउट ऑफ 40 क्वेश्चंस नहीं कर सकते, रीडिंग सबकी करें, ये आपको अंडरस्टैंड करने में हेल्प करेंगे, लेकिन एटलीस्ट उन सारे डिफिकल्ट क्वेश्चंस को भी लाजमी रीड करें और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपने लाजमी याद करने. एंड इफ़ यू कैन डू इट इज़ एडवाइज, इट इज़ रिकमेंडेड फ्रॉम द टीचर फ्रॉम माई साइड के आप ये सारे क्वेश्चंस प्रॉपरली जो है वो बाय हार्ट लर्न करें. तो लेट अस स्टार्ट जी. फर्स्ट क्वेश्चन, वेयर डज द प्ले टेक प्लेस, ये प्ले वाकई कहाँ हुआ है? द ऑयस्टर एंड द पर्ल टेक्स प्लेस एट हैरीज शॉप इन ओके बाय द सी कैलिफोर्निया 909. ये 909 जो है कैलिफोर्निया का वो एक सब टाउन है. 909 उसका एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक तरह से चक नंबर है, जैसे हमारे चक नंबर होते हैं 14L, 24L, 34L, लाइक दैट. ये एक उनका एक पॉपुलेशन का एक नंबर है. द साइन ऑन द विंडो इज, जो उसकी खिड़की पर बाहर लिखा हुआ है, दैट इज हैरी वेंडरसन बार्बर. उसकी शॉप के बारे में पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन यू भी आ सकता है. डिस्क्राइब हैरीज शॉप. इट इज एन ओल्ड फैशन शॉप दैट इज फुल ऑफ मैनी ऑर्डिनेंट, मिली जुली एशिया से भरी हुई है दुकान. देर आर हैट्स, बुक्स, एबेलोनी बी बेसिकली फाइलम मोलस्कस, मोलस्का जो है उसी की एक स्पीशी है एबेलोनी, ये भी एक शैली है. बेसिकली शेल्स और पड़े हैं, ड्रिफ्ट वुड जो पानी के साथ बहकर आई हुई लकड़ी के टुकड़े हैं, लाइफ जैकेट है, रोप है, सी प्लांट्स हैं. देर इज ऑल्सो एन ओल्ड फैशन चेयर, एक पुराने तर्ज की कुर्सी भी वहाँ पड़ी हुई है. क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं जी. वाई इज हैरी सिटिंग इन द बार्बर्स चेयर, हैरी बैठा क्यों है? मतलब जब प्ले स्टार्ट होता है तो हैरी चेयर में बैठा होता है, क्यों? हैरी सिटेड इन द चेयर एज क्ले लाराबी इज गिविंग हिम अ हेयर कट, वो उसके बाल काट रहा है. देर इज नो अदर बार्बर इन द टाउन, सो हैरी हैज टू गेट हिज हेयर कट फ्रॉम अ बॉय क्ले. वो बैठा अपने बाल कटवा रहा है क्ले से, क्योंकि उस टाउन में कोई और बार्बर, कोई और हुजाम है ही नहीं. देर इज ऑल्सो ही इज ऑल्सो रीडिंग अ बुक, देर आर सो मेनी बुक्स इन हिज शॉप. ये बड़ी डिफरेंट चीज़ है जी क्ले के बारे हैरी के बारे में, कि उस वो एक ऐसा हजाम है जिसके शॉप में बुक्स पड़ी हुई हैं और वो उन बुक्स को रीड आउट भी करता है. लेट अस नाउ मूव टुवर्ड्स क्वेश्चन नंबर थ्री. ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आपको इंपॉर्टेंट लिखा नजर आ रहा है.
According to Harry, how does one bring merriment to the tired old human heart? Tired, थके हुए, merriment, खुशी, कि कैसे कोई थके मांदा शिकिस्ता दिल दिल को खुशी फराहम कर सकता है, मतलब एक हम बूढ़े शिकिस्ता दिल को खुशी कैसे दे सकते हैं। ये हैरी देखें कैसा फिलोसफिकल बंदा है, जो कि बड़ी फिलोसफिकल किस्म की बातें कर रहा है। तो वो एक बारबर तो है, लेकिन उसकी वजाकत, उसकी बातें जो है वो बारबर वाली नहीं है, वो एक हुजाम वाली नहीं रखता। तो लेट अस रीड इट्स आंसर। ही सेज दैट वन कैन ब्रिंग मेरीमेंट टू द टायर्ड ओल्ड ह्यूमन हार्ट थ्रू मेनी वेज। वो कहता है बहुत सारे तरीकों से आप खुशी दे सकते हैं। वन कैन ब्रिंग बाय कंपोजिंग अ सिम्फनी, आप एक धुन, एक म्यूजिक का पीस मतलब कंपोज करें, आप वो दूसरा सुनेगा उससे खुशी मिलेगी। पेंटिंग अ पिक्चर, एक तस्वीर बनाएं। राइटिंग अ बुक, एक किताब लिखें। इन्वेंटिंग अ फिलोसफी, और एक फलसफा ईजाद करें। हैरी हिमसेल्फ हैज इन्वेंटेड अ फिलोसफी, लेट इज टेक इट ईजी वे। उसकी जिंदगी की फिलोसफी है जी कि बड़ी पुरसकून तरीके से जिंदगी गुजारी जानी चाहिए, ये उसका फलसफा है। और देन वट इज हैरीज फिलोसफी, ये वही बात आने लगी है। ही हैज इन्वेंटेड अ फिलोसफी द टेक इट ईजी वे। फिलोसफी क्या है कि जिंदगी को पुरसकून तरीके से गुजारा जाए। अकॉर्डिंग टू हिम इट इज जस्ट अ वे टू लिव, कि ये एक जिंदगी गुजारने का तरीका है ये फिलोसफी। कि टेक इट ईजी वे मतलब जिंदगी ईजी गुजारो। That is why he came here in OK by the sea 24 years ago and never returned. वो एक दिन चलता चलता वहाँ आया, शॉप खरीदी और वहीं का होके रह गया, because वो जिंदगी में परेशानियों से दूर भाग रहा था। He found life in the town comfortable and peaceful, कि जिंदगी उसको बड़ी पुरसकून लगी। Question number 5 पे आते हैं। How much did Harry pay for the barber shop? मतलब कितने की खरीदी उसने ये शॉप Harry ने। तो when Harry came to the town 24 years ago, he had only $80. He paid $75 for the shop, मतलब 80 थे, 75 की खरीदी। He also got a free haircut in the extra, उसके बाल भी जो वहाँ पहले से हो जाम था उसने मुफ्त में काटे। He found life in the town comfortable and peaceful and never ever returned, वो कभी वहाँ से फिर वापस ना गया। Question number 6 पे आते हैं। How many barbers are there in Okay by the Sea? कितने हो जाम है Okay by the Sea में? Harry is the only barber in Okay by the Sea, वो अकेला हो जाम है जी। There is no other barber in the town. कोई और हुजाम नहीं है, so Harry has to get his hair cut by a from a boy. वो एक लड़के से बाल कटवाता है जी। How much does Harry charge for haircut? वो बाल कटवाने के लेता कितने? Harry charges $1 for a haircut. वो बाल कटवाने के $1 लेता है। But as people in the town are poor, he takes a half or quarter. गरीब जो लोग हैं, उनसे वो कभी half dollar या quarter भी ले लेता है। मतलब चौथाई, एक चौथाई dollar का भी। Sometimes he also cuts hair free of cost. और बाज़ वक़्त वो बाल उनके मुफ्त में भी काटता है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ये आपको बट हेयर नज़र आ रहा है, कभी हेयर्स नहीं लिखना। आपके सर पे ये जो बाल है, ये एक तरह से आपका बॉडी पार्ट एक ही है, इसको आप हेयर ही कहेंगे। हाँ, अगर आप काउंट करना शुरू हो जाएं, टू हेयर्स, थ्री हेयर्स, फोर हेयर्स, तो आप हेयर्स कह सकते हैं। वेयर इज क्ले गोइंग, क्ले कहाँ जा रहा है? तो उसके बाल असल में काटता है हैरी के, तो उसके बाद ही इज गोइंग टू द बीच। ही वॉन्ट्स टू लुक फॉर दिस stuffed, washed up by the sea tide, जो समुद्र की लहरों के साथ चीजें बह कर आई हैं। He thinks that he is going to get a precious thing that day. वो लगता है उसको उस दिन उसको कोई कीमती चीज मिलेगी, सो उम्मीद के साथ जा रहा है। He thinks so because he wants money for his family, और ऐसी सोच भी इसलिए कि वो अपने खानदान के लिए रकम चाहता है। Important question है जी, why does Clay need money? Clay को रकम क्यों चाहिए? वही बात repeat होगी, Clay needs money to get his father back to home again. His father has left home after having Goes with his wife, वो अपने वालिद को वापस ले जाना चाहता है, जो कि लड़के उसकी बीवी के साथ गया हुआ है। Poverty is the only reason behind these goals. ज़ाहर है, वो दोनों मियाँ बीवी में जो लड़ाई होती है, उसकी सबसे बड़ी वजह उस खानदान की गुर्बत है। That is why Clay needs money. He also wants to buy a present for his mother, अपनी वालदा के लिए तोहफा भी खरीदना चाहता है। Next आते हैं जी, एक और important question पे। What has happened to Clay's father? His father has left home after having quarrels with his wife. वो उसकी बीवी के साथ लड़ झगड़ कर चला गया है। कौन चला गया जी? Yes, Clay's father. Poverty is the only reason behind quarrels. They both want to give their children a better life, but cannot do so. वो दोनों अपने बच्चों को एक ना better lifestyle देना चाहते हैं, लेकिन दे नहीं पाते। So they quarrel, इसलिए वो लड़ते हैं। Harry gets tired of the fights and goes to Selina's for work. और वो कहाँ छोड़कर चला जाता है अपनी फैमिली को लड़ झगड़ कर? Yes, अभी आपको शुरू में बताया था, वो सेलिनास चला जाता है। Then एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, what does Clay want to put in the local newspaper? वो लोकल न्यूज़पेपर में क्या डालना चाहता है? ये मैंने पहले भी बात आपको बताई थी। यस, आप जरा सोचें क्या? यस, वो एड,
अखबार में देना चाहता है फादर को वापस बुलाने को. ही वॉन्ट्स टू पुट एन एड इन द लोकल न्यूज पेपर. ओके बाय द सी गल, ये अखबार का नाम है. ओके बाय द सी गल, गल जो है वो बगला होता है जी बेसिकली. तो वहीं से जो समंदर के पानी में अक्सर आपको बीचेस पर मिलता है. इन दिस एड ही रिक्वेस्ट हिज फादर टू कम बैक होम, अपने फादर को रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो घर वापस आ जाए. द एड इज, अब एड पढ़ते हैं बेसिकली. ये सारा एड है जो आपको इन्वर्टेड कॉमास में लिख रहा है. क्लारा भी सबसे पहले ऊपर लिखा उसने, कम होम योर फिशिंग टैकल इज इन द क्लोजेट सेफ एंड साउंड. टैकल मीन्स इक्विपमेंट, गेयर, साजो सामान मछलियां पकड़ने का. वो कह रहा है क्लोजेट मीन्स कब, कह रहे हैं अलमारी में. सेफ एंड साउंड पड़ा है. फिशिंग इज गुड, वो कहता है मछलियाँ खूब है. ये मछलियों के नाम है प्लेंटी ऑफ, कैबजन, पर्च, बेस, ये कैपिटलाइज नेम इनके शुरू में लिखे हुए हैं. ये सारी फिश के डिफरेंट काइंड हैं. लेट बायगॉन्स भी बायगॉन्स, ये एक इंग्लिश मुहावरा है कि जी जो हो गया उसको भूल जाओ. लेट बायगॉन्स भी बायगॉन्स, वो मिस यू वो कह रहा है. देन उसकी फैमिली के सब लोगों के नेम है एट द एंड, मामा क्ले, रुकसेना, एंड देन रूफस, ये उसका छोटा भाई है क्ले का, एंड देन क्लैरा, ये उसकी छोटी बहन है. देन एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, हु इज मिस मैकिचन. मिस मैकिचन कौन है, ये आपने मैंने बताया भी इंट्रोडक्शन में पहले. कौन थी जी, बोलिए. यस, स्कूल टीचर. हाउ डज शी फील अबाउट हर जॉब, तो पढ़ते हैं जी. शी इज अ न्यू टीचर एट द स्कूल इन द टाउन. शी इज फ्रॉम सैन फ्रांसिस्को, तो वो कहाँ से आई है जी, सैन फ्रांसिस्को से आई है. एट द स्कूल, वन वीक एट द स्कूल हैज डिस्टर्बड हर, एक हफ्ता गुजार कर ही परेशान हो गई. शी इज इन सर्च ऑफ अ चांस टू टीच. शी इज वेरी एक्साइटेड अबाउट हर जॉब, वो बड़ी पुरजोश भी है अपने जॉब के बारे में. शी इज डिसप्लीज्ड बिकॉज चिल्ड्रन ऑफ द टाउन आर नॉट इंटरेस्टेड इन स्टडीज, और वो परेशान इसलिए है कि बच्चे स्टडीज में किसी सूरत भी इंटरेस्टेड नहीं है. नेक्स्ट आते हैं जी, व्हाट इज मिस मैकिचन लुकिंग फॉर, वो क्या ढूंढ रही है. यस हमने पढ़ा था, क्या जी, क्या ढूंढ रही है. यस अ चांस टू टीच. हाउ डज शी फील अबाउट द चिल्ड्रन ऑफ द टाउन, तकरीबन पिछले क्वेश्चन वाला ही आंसर है. तो शी इज अ न्यू टीचर एट स्कूल इन द टाउन, वन वीक एट स्कूल हैज डिसप्लीज्ड हर, देखिए वही बातें. She is in search of a chance to teach. She is displeased because the children of the town are not interested in the studies. She complains that children are unruly. वो कह रही है कि rule कोई follow ही नहीं करते. वो undisciplined है highly and only think that they are interested in his games and sea. और वो कह रही है कि वो सिर्फ games और समंदर में दिलचस्पी रखते हैं. Next आते हैं, what does Harry advise Miss McKitchen to do? वो क्या advise करता है Harry इसको? Harry advises her to return to San Francisco, जहाँ से वो आई है basically. San Francisco की है और जो प्ले है हमारा वो कैलिफोर्निया के एक छोटे से टाउन में है. लुक फॉर अ हस्बैंड, वो उसको कह रहा है कि वो सैन फ्रांसिस्को वापस जाए और अपने शौहर की तलाश करे. ही सेज दैट शी इज टू यंग एंड टू इंटेलिजेंट फॉर अ टाउन लाइक दैट, वो कहती है कि इस तरह के टाउन के लिए वो कुछ ज़्यादा ही नौजवान और कुछ ज़्यादा ही जहीन है. ही सेज दैट शी नीड्स बिग सिटी एक्साइटमेंट, वो कह रहा है कि तुम्हें एक बड़े शहर का जोश चाहिए, नौजवानी है, तुम कहाँ किसी गांव में आ गई हो. ही ऑल्सो एडवाइजेज हर नॉट टू चेंज हर अपेयरेंस, वो ये भी कहता है कि तुम्हें पोडल हेयर कट कटवाना नहीं चाहिए, तुम्हें अपनी वजाकता बदलनी नहीं चाहिए. क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं, व्हाट काइंड ऑफ हेयर कट डज मिस मैकिचन वांट, किस तरह का हेयर कट मिस मैकिचन जो है वो ढूंढ रही है, चाहती है. तो शी वॉन्ट्स पोडल हेयर कट. यस ये हमने पहले भी पढ़ा, पोडल हेयर कट से मीन्स वो जो कर्ली डॉग टाइप का हेयर कट होता है, तो वो कर्ली से मिले बाल कटवाना चाहती है. बिकॉज शी वॉन्ट्स टू चेंज हर अपेयरेंस, शी बिलीव्स अ पोडल हेयर कट विल फिट हर इन टू द सीनरी अराउंड, वो कटवा क्यों चाहती है, वो चाहती है कि वो एक तरह की सादा लगेगी, देहाती देहाती लगेगी, तो इस तरह वो लोग जो के लिए बच्चों के लिए एक्सेप्टेबल हो जाएगी. शी सेज दैट शी हैज डिसाइडेड टू स्टे देयर, उसने ये भी बताती है कि उसने वहाँ रहने का फैसला कर लिया है. दैट इज वाई शी वॉन्ट्स टू हैव सिंपल अपेयरेंस, यही वजह है कि वो एक सादा अपेयरेंस जो है वो हासिल करना चाहती है. नेक्स्ट हम मूव करते हैं जी, कैन हैरी गिव अ पुडल हेयर कट, क्या वो हैरी बाल काट सकता है पुडल. हैरी डज नॉट नो हाउ टू गिव अ पुडल हेयर कट, ही असर्ट्स दैट इवन इफ ही नोज हाउ टू गिव वन ही वुडंट डू इट, वो ये भी कहता है कि उसको काटने आते भी होते वो ना काटता. हिज शॉप डज नॉट गिव विमेन हेयर कट, वो ये भी कहता है कि उसकी शॉप पर खवातीन के बाल काटे नहीं जाते. ही ऑल्सो एडवाइजेस हर नॉट टू चेंज हर अपेयरेंस, वही बात कि वो कहता है कि तुम्हें बाल कटवाने की, अपनी अपेयरेंस बदलने की जरूरत ही नहीं है. नेक्स्ट आते हैं जी, व्हाट डज शी थिंक, मिस मैकिचन थिंक दैट पुडल हेयर कट विल डू फॉर हर अपीयरेंस, वही बात नहीं. शी वांट्स पुडल हेयर कट बिकॉज शी वांट्स टू चेंज हर अपीयरेंस, शी बिलीव्स अ पुडल हेयर कट विल फिट हर इनटू द सीनरी अराउंड. तो देखिए क्वेश्चंस की तादाद जरूर ज्यादा है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस में तकरीबन सेम टाइप का आंसर है. शी सेज दैट शी हैज डिसाइडेड टू स्टे देयर, दैट इज व्हाई शी वांट्स टू हैव सिंपल अपीयरेंस. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी काफी,
वाई वेयर हैज क्लार्क लैराबी बीन, हाउ डिड ही गेट टू ओके बाई दी सी, कहाँ गया हुआ है, कैसे वो वहां आता है। ही हैज बीन वर्किंग इन सेलिनास, हमने पहले पढ़ा, ही गेट्स टू द टाउन ओके विद अ सीन एट ट्रक, जब वो पैसे देने आता है तो द ट्रक स्टॉप्स अक्रॉस द रोड एट द गैसोलीन स्टेशन, ही हैज टू गो बैक टू द सेलिनास बाय दैट वेरी ट्रक, उसी ट्रक में उसको वापस भी जाना है क्योंकि घर वो जा नहीं सकता, वो लड़ा हुआ है वाइफ से। क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट डज क्लार्क गिव हैरी फॉर व्हाट पर्पस, क्या देता है, क्यों देता है जी। क्लार्क गिव्स हैरी $30, $10 के वो तीन बिल्स हैं, नोट्स हैं। ही आस्क्स हिम टू गिव दैट सम टू हिज सन क्ले एंड टेल हिम टू टेक इट होम टू हिज मदर, वो ये भी कहता है कि उसको घर ले जाओ अपनी माँ को दे। ही फर्दर आस्क्स हैरी नॉट टू डिस्क्लोज इट टू क्ले, और वो ये भी कहता है कि वो ये क्ले को ना बताए कि ये पैसे उसने दिए थे। डिस्क्लोज होता है मतलब कोई बात, कोई राज अफशा करना। क्वेश्चन नंबर 20 है जी, हाउ फार इज टू टू हॉलीवुड फ्रॉम ओके बाय द सी, कि हॉलीवुड ओके बाय द सी से कितनी दूर है। वो असल में जो राइटर आया है बाल कटवाने, वो कहता है कि मैं आगे हॉलीवुड जा रहा हूँ, तो वहां से हमें ये हिंट मिलता है, इट इज अबाउट 200 माइल्स स्ट्रेट फ्रॉम डाउन दी हाईवे, जिस हाईवे पर ये टाउन ओके बाय द सी है जहाँ से वो राइटर आया है, जहाँ वो पेट्रोल पंप भी है, जहाँ वो ट्रक और राइटर की भी गाड़ी आकर रुकती है, उसी हाईवे पर अगर सीधा चलते जाएं तो 200 माइल्स अवे है जी। द राइटर सेज दैट ही इज हेडिंग टूवर्ड्स हॉलीवुड, हॉलीवुड वही इलाका है जी अमेरिका का जहाँ मूवीज वगैरह भी आपको पता है बनती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट डज वर्क डज द मैन डू, मैन क्या करता है। ही इज अ राइटर, पहले भी हमने पढ़ा, लिखारी है। ही राइट्स अ लिटिल बिट ऑफ एवरीथिंग, हर तरह की चीजें लिखता है। बिसाइड्स फेंटन लोकार्ट, ही इज द सेकंड मैन हु यूजेस हिज पेन टू मेक हिज लिविंग्स। तो इस प्ले में हमें दो राइटर्स मिलते हैं, एक तो फेंटन लोकार्ट है, वो अखबार वाला राइटर जहाँ उसने एड दिया है, वो अखबार का राइटर, ये फेंटन लोकार्ट है। दूसरा ये जो बाहर से आया है, तो दोनों अपनी लिविंग रोजी रोटी कमाने के लिए राइटिंग करते हैं। सेज दैट ही इज हेडिंग टुवर्ड्स हॉलीवुड, और राइटर बताता है कि वो हॉलीवुड जा रहा है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट्स आते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 है, व्हाट डिड क्ले फाइंड नियर ब्लैक रॉक, ब्लैक रॉक के करीब उसको क्या मिलता है। क्ले हैपन टू फाइंड एन ऑयस्टर एट द ओशन साइड ऑफ द ब्लैक रॉक, मतलब ब्लैक रॉक जो उधर बीच पर ही थी उसकी जो समंदरी साइड थी, जिसका समंदर की तरफ रुकता साइड का, वहां उसको ये मिलता है। ही सेज दैट ही वेंट लुकिंग फॉर इट, तलाश करने गया था, वो कहता है द टाइड, वो जो पानी की लहर है, वेंट लो इनफ फॉर हिम टू गेट अराउंड द ब्लैक रॉक। ही लुक फॉर द ऑयस्टर अराउंड देयर एंड फाउंड इट, उसने वहां उसको देखता है और वो मिल जाती है उसको, वहां तलाश करता है बेसिकली ऑयस्टर को, वो ऑयस्टर उसको मिल जाता है। ही बिलीव दैट देयर इज अ पर्ल इन द ऑयस्टर, वो बिलीव ये रखता है कि इसके अंदर एक सीप के अंदर एक मोती है। वट डज क्ले बिलीव इन द ऑयस्टर, हाउ मच इज इट वर्थ, उसका क्या बिलीफ है और उसकी कितनी कीमत है। ही बिलीव दैट देयर इज अ पर्ल इन द ऑयस्टर, वो ये बिलीव करता है कि इसके अंदर एक मोती है उस सीप के अंदर। द ऑयस्टर इज शट टाइट, वो मजबूती से बांधा है। ही थिंक्स दैट इट इज अलाइव, क्ले बिलीव दैट इट्स वर्थ इज एट लीस्ट $300। ही बिलीव सो बिकॉज ही फाउंड इट एट द ओशन साइड ऑफ द ब्लैक रॉक। ब्लैक रॉक असल में वो समंदर की जरा आगे जाके जो गहरा पानी तकरीबन वहां है, लहरें ऊंची होती हैं, टाइड कम ही नीचे जाती है, तो आज वो पहली मरतबा कोई उधर गया है जाके उसको कोई सीप मिला है, तो दैट इज वाई बिलीव कि यू के एक यूनिक फाइंडिंग है, तो इसके अंदर कोई ना कोई मोती होगा। क्वेश्चन 24, डज मिस मैकिचन बिलीव दैट देर इज अ पर्ल इन द ऑयस्टर, क्या वो बिलीव रखती है। नो, शी थिंक्स दैट देर इज नो पर्ल इन द ऑयस्टर, शी बिलीव दैट ओनली वन ऑयस्टर इन अ मिलियन, मतलब 10 लाख में से कोई एक होता है जिसके अंदर कोई मोती हो। Or has a pearl in it. Truth favors the possibility that the oyster in Clay's hand is not that millionth oyster. She thinks them to face the truth, which will free them from falsehood. वो उसको कह रही है कि तुम्हें सच का सामना करना चाहिए ताकि तुम जो है वो falsehood से, इस झूठ से आजाद हो जाओ। जाहिर है वो उसकी बातों को झूठ समझती है जो क्ले बिलीव कर रहे जी। नेक्स्ट मूव करते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 25 पे। तो क्वेश्चन नंबर जो 25 है, अगर आप उसको देखें तो व्हाई डज मिस मैकिचन हैव अ हेयर चेयर विद थ्री लेग्स, तो थ्री लेग्स वाली चेयर उसके पास क्यों है, हमें ये देखना है जी। तो उसके पास द पीपल ऑफ द टाउन गो टू द बीच टू लुक फॉर द वॉश्ड अप थिंग्स, गांव के लोग जाते हैं कोई वॉश्ड अप चीजें वगैरह ढूंढने, तो वो भी असल में वहां वॉश्ड अप चीजें ही ढूंढने गई है। तो वॉश्ड अप मीन्स जो पानी के साथ बहकर आती है बाहर की तरफ। तो मिस मैकिचन वांट्स टू फिट हर सेल्फ इन टू द सीनरी अराउंड, वो इर्द गिर्द की सीनरी में अपने आप को
फिट करना चाहती है. तो दैट इज वाई शी ऑल्सो वेंट टू द बीच टू लुक फॉर वॉश्ड अप स्टफ. इसलिए वो वहां जाती है उस वॉश्ड अप स्टफ को देखने के लिए. एंड शी फाउंड एन पर्ल अ चेयर विथ थ्री लेग्स एंड फाउंड इट ब्रॉट विद हर. वो वहां उसको ये चेयर मिलती है तीन टांगों वाली और वो उस चेयर को अपने साथ ले आती है. 26 पे आते हैं जी. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट काइंड ऑफ जज इज जज एप्पलगार्थ. पहले भी हमने जज एप्पलगार्थ के बारे में पढ़ा था कि वो डॉग्स का जज रहा था कभी. तो पीपल कॉल हिम जज बिकॉज वंस ही जज्ड एनिमल्स एट अ कंट्री फेयर. एक कंट्री फेयर, एक देहाती मेले में उसने एनिमल्स को जज किया था कौन सा बेहतर है. जैसे हमारे इधर हॉर्स एंड कैटल शो होता है, मेला मवेशी. ही जज डॉग्स, उसने डॉग्स जज किए थे. सो ही बिकेम वेल नोन विद हिज निक नेम. उसका ये निक नेम जो था यही पड़ गया. ही कैन ऑल्सो जज ह्यूमन्स. वो इंसानों को भी वो कहता है जज कर सकता है. जज मिस मैकेचन अनसुटेबल वॉर स्कूल. वो कमेंट देता है कि ये स्कूल के लिए सुटेबल नहीं है. ही थिंक्स दैट स्कूल नीड्स एन ओल्ड बैटलक्स. बैटलक्स होती है वो खवातीन जो गुस्से वाली होती हैं, लड़ती हैं. तो उसके ख्याल में गुस्सीली टीचर की उनको जरूरत है. जैसे पुराने जमानों में गुस्से वाली टीचर थी जो धड़ के थप्पड़ देती थी. ओके, वैसे ही थी. What year it is? Question number 27 है जी. छोटा सा आंसर है. देखें, it is 1953. आने के चांसेस कम ही है क्योंकि जाहिर है क्वेश्चन की लेंथ बहुत ही छोटी है. क्वेश्चन 28 पे आते हैं जी. What does Greeley have in his in a bottle? तो ग्रीली वही जो क्ले का दोस्त है उसके साथ ही आता है. वो भी जब वो सी से वापस आते हैं. It is sea water. He says that water of sea is full of things. There are living things in water of the sea. वो कहता है कि ये पानी उस बोतल के अंदर समुद्री पानी है. उसके ख्याल में इसके अंदर बहुत सारी चीजें होती हैं जो लिविंग होती हैं. इफ समवन लुक्स डीपली इनटू बोतल ही कैन सी सम ऑफ देम. ये भी क्ले का ही ग्रिली का बिलीफ है कि अगर कोई गौर से देखे तो उसको इसके अंदर चीजें नजर आएंगी. क्वेश्चन 29 जी. हु सजेस्ट दैट दे शुड ओपन द ऑयस्टर. कौन ये मशवरा देता है कि सीप खोला जाना चाहिए. इट इज मिस मैकेचन हु सजेस्ट दैट दे शुड ओपन द ऑयस्टर. शी सेज दैट इट विल हेल्प क्ले सी फॉर हिमसेल्फ दैट देयर इज नो पर्ल इन इट. वो कहती है इससे क्ले को पता कम से कम पता लगेगा कि इसमें कोई मोती नहीं है, कोई पर्ल नहीं है. शी आस्क देम टू फेस द ट्रूथ विच विल फ्री देम फ्रॉम फॉल्सहुड. वो इसलिए कहती है कि वो चाहती है कि सब लोग सच्चाई का सामना करें. क्वेश्चन 30 इंपॉर्टेंट है जी. व्हाई डू दे वांट वोजेक टू कम. और वोजेक क्यों क्यों बुलाना चाहते हैं. वोजेक कौन है जी, जरा सोचिए बच्चों. यस, वोजेक वॉच रिपेयरर है. हैरी वॉन्ट्स वोजेक टू कम एंड ओपन द इन्वेस्टर. हैरी फियर्स दैट ही विल डैमेज द पर्ल ऑफ द पर्ल इफ ही ओपन्स इट बाय हिमसेल्फ. उसके ख्याल में कहीं वो डैमेज ना कर जाए. वोजेक इज एन एक्सपर्ट वॉच रिपेयरर एंड परहैप्स मोर सूटेबल फॉर द टास्क देन हैरी. वो एक एक्सपर्ट वॉच रिपेयरर है और हैरी की निस्बत वो ज्यादा अच्छे तरीके से उसको खोल सकता है. अगेन 31 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी. हाउ डज हैरी डिस्क्राइब द इनहेबिटेंट्स ऑफ ओके बाय द सी. जब सब बच्चे चले जाते हैं वोजेक को बुलाने तो वो मिस मैकेचन को डिस्क्राइब करता है ओके बाय द सी के लोगों के बारे में. क्या कहते हैं जी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा रिपीटेड है. हैरी सेज दैट इनहेबिटेंट्स ऑफ ओके बाय द सी आर वेरी पुअर. दे आर लीडिंग अ सिंपल लाइफ. के गरीब हैं, सादा जिंदगी गुजार रहे हैं. मोस्ट ऑफ देम कैन नॉट अफोर्ड पे फॉर द हेयर कट. इवन वो तो बाल कटवाने के पैसे नहीं दे सकते. अ फ्यू पीपल फाइंड जॉब्स ओनली फॉर अ कपल ऑफ मंथ्स. अ फ्यू गेट पेंशन. एवरी फैमिली सेल्स होम ग्रोन वेजिटेबल्स और एग्स. देयर इज नॉट वन रिच मैन अमंग 1000 पीपल. वो कहता है हजारों लोगों के अंदर, हजार लोग हैं उस गांव में, 1000 उसकी टोटल पॉपुलेशन है जी. उसमें कहता है एक भी अमीर नहीं है. वेजिटेबल और एग्स जो घरों में बागीचे के साथ उगाते हैं वो चीज़ें बेचकर गुजारा करते हैं. दे आर वेरी सिंपल. वो ये भी कहता है वो बड़े सादा से जिंदगी गुजार रहे हैं. 32 जी. विच हाउ डज मिस मैकेचन व्यू हैरीज थिंकिंग अबाउट द पर्ल इन द ऑयस्टर. मिस मैकेचन जब उसका ये व्यू लेती है कि हमें बिलीव रखना चाहिए या हैरी को दिलाना चाहिए क्ले को कि इसमें एक होती है, तो वो क्या रिस्पॉन्स करती है. तो शी डिफर्स विद हैरी इन हिज ओपिनियन अबाउट द पर्ल इन द ऑयस्टर. शी वांट्स टू टीच द चिल्ड्रन द प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रूथ सो दैट दे कैन लिव विद द रियलिटी ऑफ थिंग्स. वो चाहती है कि लोग बच्चे हकीकत सीखें बजाय कि झूठ पर मबनी जिंदगी गुजारें. शी आस्क्स देम टू फेस द ट्रूथ विच विल फ्री देम फ्रॉम द फॉल्सहुड. वो पिछले को जो पहले हमने दो क्वेश्चन पहले पढ़ा था उसी के आंसर की लाइंस है. हैरी वांट्स टू हेल्प क्ले मेकिंग हिम बिलीव दैट देयर इज एन अ पर्ल इन द ऑयस्टर. हैरी जो है वो क्ले की हेल्प करना चाहता है, उसको ये यकीन दिलाकर कि इसके अंदर एक मोती है. देखें मेक के बाद जब पर्सन आ जाए तो आगे बेर इन्फिनिटिव यूज होता है. 33 पे आते हैं जी. व्हाई डज जज थिंक दैट मिस मैकेचन विल नॉट लास्ट एज अ टीचर. जज ये क्यों सोचता है कि मिस मैकेचन एक टीचर के तौर पर ज्यादा अरसा
नहीं टिकी रहेगी। ये मतलब ये जज की थिंकिंग क्यों है, वट काइंड ऑफ टीचर डज ही थिंक इज नीडिड, और वो उसके ख्याल में किस तरह की टीचर रिक्वायर्ड है। हमने पहले पढ़ा वो ओल्ड बैटल एक्स की बात करता है। तो जज ऑब्जर्व्स हर प्रोफाउंडली व्हेन ही मीट्स हर एट द शॉप, ही सेज दैट मिस मैकेचन विल नॉट स्टे अ मंथ इन द स्कूल एज शी इज वेरी प्रिटी। वो कहता है चूंकि खूबसूरत ज्यादा है बच्चे सीरियस लेंगे ही नहीं, नहीं टिक पाएगी एक महीने ज्यादा। ही सेज दैट देयर स्कूल नीड्स एन ओल्ड बैटल एक्स, वो कहता है एक पुराना कुल्हाड़ा, महावरतन एक ईडीएम है, बैटल एक्स बेसिकली लड़ाका खातून को कहते हैं, गुस्से वाले खातून चाहिए। इंस्टेड ऑफ अ बाथिंग ब्यूटी लाइक हर, वो मिस मैकेचन के लिए बाथिंग ब्यूटी का वर्ड यूज करता है कि हमें ऐसी कोई खूबसूरत जलपरी की जरूरत नहीं है। 34th क्वेश्चन है जी, ये भी इंपॉर्टेंट है, व्हाट इज जज एप्पलगार्ड्स कंप्लेंट अबाउट द सी, समंदर पर वो जाता है वापस आकर हैरी की दुकान पर, वो सी के बारे में कंप्लेंट करता है। जज एप्पलगार्ड हैज द हॉबी ऑफ ब्रिंगिंग वॉश्ड अप स्टफ फ्रॉम द सी, ही सेज टू हैरी दैट द बीच हैज चेंज, वो कहता है कि बीच तो मुकम्मल ही चेंज हो गई है। द क्वालिटी ऑफ द थिंग्स वॉश्ड अप बाय द सी इज नॉट गुड एनी मोर, जो क्वालिटी ऑफ स्टफ है वो कहता है कि उतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो जब वो जाता है कोई भी उसको काम की चीज वहां नहीं मिलती। ही टॉक्स एज इफ इन हिज पास्ट देयर वर सो मेनी प्रेशियस वॉश्ड अप थिंग्स, तो वो ऐसे इसलिए बात करता है कि जैसे माजी में उसको बहुत सारी कीमती चीजें वहां से मिली हों। 35th भी इंपॉर्टेंट है जी, व्हाट काइंड ऑफ गैजेट, गैजेट एक मशीन डज द राइटर डिस्क्राइब, वो जो बाल कटवाने आया है वो किस तरह की मशीन डिस्क्राइब करता है राइटर वो मैन। द गैजेट इज फॉर हेयर कट्स, ये बाल कटवाने वाला, इट्स प्राइस इज $295, याद रखना है एमसीक्यूज के लिए। इट इज गुड फॉर अ बिग फैमिली, अ फादर कैन सेव अ लॉट ऑफ मनी गिविंग हिज चिल्ड्रन हेयर कट्स, वो मतलब वालद उस मशीन को ले ले अपने बच्चों के बाल काटे पैसे बचाए। दैट इट शोज कंसर्न मीन्स तशवीश वरी फॉर द बार्बर एज हिज गैजेट दिस गैजेट मे पुट देम आउट ऑफ बिजनेस, लेकिन वो फिर भी एक कंसर्न शो करता है कि ये गैजेट कहीं बार्बर्स को हुजामों को आउट ऑफ बिजनेस मतलब कारोबार उनका बंद ना करते। 36th, who buys the oyster, how much does he pay, the writer buys the oyster, he pays $300 for it, $300 देता है जी। In fact, he wants to help clay in his way, असल में वो खरीदता है इसलिए कि वो क्ले की मदद करना चाहता है। He does not want to open the oyster as द होल थिंग इज एप्पल फॉर हिम, वो खोलना नहीं चाहता है एप्पल, तो उसको पता है कि इसमें मोती नहीं है, क्योंकि और दूसरी चीज़ उसके लिए पूरी मामला खुद ही एक मोती है, मतलब कि किसी की मदद करना कि उसको पता ही नहीं चले, जैसे सीप में एक मोती छुपा होता है। ही इज नॉट वरीड अबाउट द प्रेजेंस ऑफ द पर्ल इनसाइड द ऑयस्टर, उसको परेशानी भी नहीं है किसी मोती के होने की। 37th, does the writer open the oyster and why not, so the writer does not open the oyster, he does not want to open the oyster as the whole thing is a pearl for him, wahi baat hai ki asal mein uske liye puri cheez hi moti hai, he is not worried about the presence of any pearl inside the oyster, in fact he wants to help clay in this way, he knows that there is no pearl in the oyster, usko pata hai ki isme moti hai hi nahi. 38th, the important question hai, why does Clark Larrabee return, Clark Larrabee wapas kyun aata hai, he sees the ad given in the given by clay in the पेपर ओके बाय द सी गर्ल, ओके बाय द सी गर्ल अखबार है जी, उसमें वो इश्तिहार देखकर पढ़कर जब देखता है कि फैमिली मिस कर रही है वापस आता है। द एड रिक्वेस्ट क्लार्क टू रिटर्न होम, ही सेज दैट फैमिली इट सेज फैमिली मिसेस हिम, एड में ये लिखा है कि फैमिली उसको मिस करती है। क्लार्क लाराबी हैज, उसको अकेला लाराबी भी लिख सकते हैं, हैज आल्सो अर्न सम मनी, चूंकि वो कुछ पैसे भी बचा चुका है, सो ही रिटर्न होम टू ज्वाइन हिज फैमिली, असल में सिर्फ वीकेंड गुजारने वहाँ आ जाता है जी। 39th, What does the writer do with the oyster? Writer receive का करता क्या है जी? The writer buys the oyster, वो खरीदता है, pays $300 for it, $300 देता है, looks at it carefully, turning it in his fingers, वो अपनी उंगलियों में घुमाता है, उसको गौर से देखता है, in the end he puts it in his pocket, और आखिरकार उसको अपनी जेब में रखकर चला जाता है। 40th है जी, important question है, What kind of play is oyster and the pearl? किस तरह का है? तो द प्ले इज फुल ऑफ ह्यूमनिज्म, इंसानी दोस्ती पर, इंसानी मदद के जज्बात पर मबनी, इट इज़ अ लॉट ऑफ सेंटीमेंट्स विद अ लाइट बिट ऑफ कॉमेडी, जज्बात हैं, कॉमेडी है, मतलब मजा है। इट शोज फेथ इन बेसिक गुडनेस ऑफ ह्यूमन नेचर, इंसान की जो बेसिक गुडनेस है नेचर की उस पर यकीन है। इट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड अ सिम्बॉलिक प्ले, ये हमने पहले सिम्बल्स भी पढ़ी, सी सिम्बोलाइज इज लाइफ, द नेम ऑफ द स्मॉल टाउन ओके बाय द सी सिम्बोलाइज द नोशन दैट लाइफ इज इन परफेक्ट बट बाई टेकिंग इट इजी इट कैन बी फन, कि लाइफ परफेक्ट तो नहीं है, ओके परफेक्ट है एवरीथिंग जी, ओके ओके बाय द सी, द ऑयस्टर सिंबलाइजेस होप ऑफ द ब्राइट फ्यूचर, सारे सी पर उसके अंदर मोती छुपा होता है, तो जिंदगी के जो छुपे मोती हैं उसके सिंबल के तौर पर भी लफ्ज ऑयस्टर हमारे पास मौजूद है।
आप ये क्वेश्चन ज़रा उसका आंसर लेंथी है तो आप एक तो जुमले अपनी ख्वाहिश के मुताबिक स्किप भी कर सकते हैं जस्ट टू कर्टेल द लेंथ. सो स्टूडेंट्स एट द एंड वी आर टू डू सम वोकैबुलरी प्रैक्टिस. और वोकैबुलरी प्रैक्टिस के लिए मैंने काम किया है जी स्पेशलिस्ट प्ले थ्री की के प्रीवियस बोर्ड पेपर्स जो पंजाब बोर्ड्स के हैं वो इसमें डाल दिए हैं. 2012 टू 2019 तक जितने भी प्रीवियस बोर्ड में वोकैबुलरी के मतलब सिनोनिम्स के क्वेश्चंस आए थे वो इसके अंदर मैंने डाल दिए. सो स्टूडेंट्स लेट अस स्टार्ट विद दिस 2012 पेपर्स. पहला हमारे पास तो एमसीक्यू है जी 2012 से जो प्ले थ्री का आया हुआ है. रुक्साना बेसिकली इन इंग्लिश हैड एन असॉर्टमेंट ऑफ शेल्स. असॉर्टमेंट एक सेट होता है, एक कलेक्शन होती है. तो नेट स्किन और सेट में से यस हमारा आंसर सेट आएगा. नेक्स्ट आते हैं जी मिस मैकेचन आई मिस अमेरिका आई प्रिज्यूम सपोज करने का मीनिंग है तो थिंक रिकलेक्ट टेल और रिमेंबर में से थिंक. देन मिस मैकेचन क्लोज्ड अ कलरफुल पैरासोल. पैरासोल एक छोटी जो है वो अम्ब्रेला होती है और यस अम्ब्रेला का ऑप्शन हमारे पास मौजूद है जी. देन क्लार्क लैराबी है स्केसली नोटिस. स्केसली वो मुश्किल बहुत कम थोड़ा सा तो हैप्पीली क्विकली सडनली हार्डली में से यस इट इज आवर आंसर इज हार्डली. देन हैरी पुट्स ऑन हिज ओवरकोट. पुट्स ऑन पहनना होता है जी मीनिंग वेयर्स मेक्स आउट टेक्स ऑन गेट्स ऑन में जा रहा है. वाजे तौर पर हमारा आंसर वेयर्स पहनना कि वो पहनता है. नेक्स्ट आते हैं नंबर सिक्स पे 2012 के ही पेपर्स चल रहे हैं पंजाब बोर्ड्स के. तो इट इज अक्रॉस द स्ट्रीट नाउ एट अ गैसोलीन स्टेशन. गैसोलीन आप अगर केमिस्ट्री पढ़े तो आपको डेफिनेटली पता है फ्यूल के लिए यूज करते हैं. तो रेलवे स्टेशन बस स्टेशन में से पेट्रोल पंप ही हमारा आंसर आएगा. देन मंबो जम्बो आइडियाज हैरी हेड. मंबो जम्बो बेसिकली मीनिंगलेस आइडियाज हैं बड़े कंफ्यूजिंग और मिक्स्ड है आइडियाज वाइज गुड लिटिल स्ट्रेंज में से. हमारा डायरेक्ट तो आंसर किसी का भी नहीं है ये मंबो जम्बो में लेकिन हमारा करीब तरीन आंसर स्ट्रेंज आएगा कि बड़े कंफ्यूजिंग से अजीबो गरीब से तो स्ट्रेंज करीब तरीन है. यू विल ब्रिंग मैरीमेंट. मेरी खुशी है जी टू टाइड में तो खुशी वाला मीनिंग चाहिए. पहले वर्ड हैप्पीनेस मिल रहा है. एक्साइटमेंट लथार्जी थकावट है एंड दैट सरप्राइज भी नहीं तो इट्स हैप्पीनेस. दे हैव गॉट अ गैजेट इन न्यूयॉर्क. गैजेट एक मशीन है को कहते हैं. आपने बटन के लेसन में भी ये पढ़ा था. इंगेजमेंट भी नहीं अप्लायंसेस भी जो है मशीन्स होती हैं. देन मार्केट होटल भी नहीं है तो इट्स अप्लायंसेस. एंड देन ऑलमोस्ट ऑल ऑफ देम आर अनरूली मतलब जो किसी रूल को फॉलो नहीं करते डिसोबीडियंट टाइप के. तो वेल मैनर्ड इलिटरेट इल मैनर्ड और वेल एजुकेटेड में से हमें पता है जी जो हमारा नेगेटिव वर्ड है. वेल मैनर्ड भी पॉजिटिव है तो इलिटरेट या इल मैनर्ड में से कोई आना है तो ज़ाहिर है चूंकि रूल उनके मैनर से अनरूली होना तो इल मैनर्ड हमारा आंसर हुआ. नेक्स्ट मूव करते हैं जी 2013 के पेपर्स आ गए पंजाब बोर्ड्स के. तो पहला क्वेश्चन आपको नजर आ रहा है कंपोज अ सिम्फनी पेंट अ पिक्चर राइट अ बुक. सिम्फनी एक म्यूजिक का पीस होता है. पीस ऑफ म्यूजिक हमारा पहला ही आंसर मौजूद है यस इट इज द आंसर. राइम बेसिकली जैसे पोइट्री में राइम्स होती हैं जिसको आप उर्दू में काफिया रदीफ का मिलना कहते हैं. तो आर यू सजेस्टिंग वी कैरी आउट योर मंबो जम्बो आइडियाज. मंबो जम्बो दोबारा 2013 में आया वही कन्फ्यूजिंग से बेमैनी से. तो ग्रेट इनोवेटिव मेच्योर और कन्फ्यूजिंग में यस आंसर इज कन्फ्यूजिंग. नॉट इवन वन हु इज वेल ऑफ रिच अमीर के लिए यूज किया जाता है. वेल बिहेव्ड पोलाइट हेल्दी और वेल्दी में से यस इट्स वेल्दी अमीर का मीनिंग. वॉज ए कैरिंग अ सैचल कम्स इन. सैचल बच्चे आपने देखा होगा अक्सर बुजुर्गों ने एक कंधे पे थैला सा कपड़े का लटकाया होता है कुछ चीज़ें वगैरह ग्रॉसरीज वगैरह जब वो खरीदने स्पेशली जाते हैं तो सैचल उसी को ही कहते हैं. तो बॉक्स बैग रजिस्टर बुक में से यार एक थैले का मीनिंग है चुके तो बैग. ऑन टॉप ऑफ इट ऑल ऑफ देम आर अनरूली. अनरूली वही जो किसी रूल को देखे अनरूली दोबारा आया जो किसी रूल को फॉलो नहीं करते तो डिसिप्लिन तो नहीं है डिसेंट भी नहीं. हाँ इंसोलेंट और ट्रबलसम में से हमें देखना पड़ेगा ज़्यादा कौन से. कुछ अनरूली किसी रूल को फॉलो नहीं करते बड़े डिसोबीडियंट किस्म के हैं तो वो गुस्ताख टाइप के ज़रा होते हैं. तो इंसोलेंट ज़रा गुस्ताख का मीनिंग है. तो ट्रबलसम ना आंसर बन सकता था अगर इंसोलेंट मौजूद ना होता. देन नो बॉडी सीम्स टू हैव मैनी एनी सेंसिबल एम्बिशन. सेंसिबल जिसमें सेंस हो क्रूप मुड़ा हुआ या धोखे की चीज जो धोखा देने वाली चीज़ है विकेट बुरा सेन सियाना
वर्दी जो है था किसी चीज़ के काबिल काबिल एहतराम, तो सारे सेंसिबल सेंस समझ से सीन ध्यान वॉज एक इज बिविल्डर्ड बिविल्डर्ड हैरानो परेशान डिसअपॉइंटेड तो मायूस एंग्री गुस्से में हैप्पी खुश अस्टाउंडेड हैरानो परेशान का मीनिंग है। तो यस इट इज आवर आंसर। 2013 पेपर कॉन्टिन्यूड है जी। नंबर एट लेट बायगोन्स भी बायगोन्स बायगोन जो चला गया तो जो भूल हो गया उसको भूल जाओ। फॉर गेट द डिफरेंसिस मीन्स भूल जो माजी में गुजर गया उसको भूल जाओ। तो नेक्स्ट आते हैं जी दैट इज फेयर एंड स्केयर। फेयर एंड स्केयर फेयर वो इंसाफ पर मबनी तो बराबरी इक्वलिटी ही हमारा आंसर बनना चाहिए। ऊपर वाले का फॉरगेट द डिफरेंसेस तो इसका इक्वलिटी है। मिसचीफ विशी एंड ग्रेव उस तरह से आंसर नहीं है। आवर स्कूल नीड्स एन ओल्ड बैटल एक्स। बैटल एक्स आपने पहले पढ़ा लड़ाका खातून के लिए मुहावरा तो यूज किया जाता है जी जो बड़ी गुसीली हो स्ट्रिक्ट। यस आंसर करीब है यंग डल और सिंपल में से स्ट्रिक्ट जो गुस्से वाला है। दैट साउंड्स प्रीटी गुड। साउंड्स प्रीटी गुड मीन्स बड़ी अच्छी सुनाई देती है मतलब बड़ी अच्छी लगती है आपको सुनने में दिखने में। तो साउंड यहाँ दिखना लगना का मीनिंग है। टेल्थ भी उतना अच्छा नहीं है। प्रिस्क्राइब तजवीज़ करना जैसे डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। इलस्ट्रेट और सीन्स यस दिखाई देना करीब तरीन आंसर है। तो ही स्टैंड्स ये देखिए ये साउंड बच्चे वर्ब के तौर पर आया है और यहाँ साउंड मतलब किसी को आवाज़ देना नहीं है वो तो साउंड आवाज़ होती है। साउंड समथिंग मतलब किसी चीज़ का सुनाई देना दिखाई देने का मीनिंग होता है। दैट इज वाई सीन लेना पड़ा। ही स्टैंड्स लुकिंग एट हैरीज जंक। जंक काट कबाड़ कहते हैं बॉडी भी नहीं। यस वेस्ट मटीरियल आंसर है। शॉप या फर्नीचर उस तरह से आंसर नहीं बनते। 2014 पे आ जाते हैं जी। लेट बायगॉन्स भी बायगॉन्स देखें फिर दोबारा आ गया। फॉरगेट द पास्ट ही आंसर है। रिकॉल द पास्ट डू एवरीथिंग स्मूथली गो विद स्ट्रीम नहीं है। वोजिक हैज गॉट फ्यू कल्टिवेटेड पल्स। या तो क्या कल्टिवेटेड पल्स बेसिकली वो पल्स होते हैं जो कि नेचुरल नहीं होते। पल्स की बकायदा एक पूरी इंडस्ट्री है जो पल्स नेचुरली बताते खुद बनते हैं एक ऑयस्टर के अंदर शेल के अंदर वो नेचुरल होते हैं। और जो बकायदा तौर पर जिनका स्ट्यू एक तरह का पूरा पौंड तालाब जो है वो बनाया जाता है और जहाँ आर्टिफिशियली जो है उनके अंदर पल्स ऑयस्टर के अंदर जो है वो पैदा किए जाते हैं बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे ब्रायलर मुर्गी जो है वो ग्रो करवाई जाती है। तो वो असल में एक तरह की आर्टिफिशियल पल्स कहलाते हैं जो कि नेचुरल वे के करीब करीब ही किए जाते हैं। तो यस आंसर इज आर्टिफिशियल। जेन्युइन कॉस्टली आर्टलेस तो नहीं। तो जेन्युइन तो नेचुरल पल होगा तो वो तो आंसर नहीं आ सकता। क्लार्क आफ्टर अ स्लाइट पॉज क्या कहता है जी आई हैव लेफ्ट फे। फे उसकी बीवी का नाम है जी। तो पॉज एक वक्फा है जी। तो वार्निंग स्पीड भी नहीं। यस ब्रेक थिंकिंग भी नहीं। इट इज इमिटेशन स्टफ। मेजली इमिटेशन होता है जो कॉपी करके नकल के तौर पर बनाया गया हो तो नकली स्टफ सारे आर्टिफिशियल है। इंटीमेट खबरदार करना गुड या बैड भी नहीं। द ऑयस्टर एंड पर्ल इज अ सेंटीमेंटल सेंटीमेंटल कॉमेडी इमोशनल कॉमेडी। यस इट्स आंसर इमोशन। इरेशनल तो इलॉजिकल होता है और रैशनल जिसमें लॉजिक हो। आयरॉनिक कोई ऐसी तंस जिसमें कोई छुपी हुई हकीकत पाई जाए वो आयरॉनिक होता है वो भी आंसर नहीं। मिस मैकेचन ट्रूथ फेवर्स दी पॉसिबिल प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी पॉसिबिलिटी को कहते हैं इम्कान। यही हमारा आंसर है। एलिजिबिलिटी लक या अपो ऑप्शन हमारा आंसर नहीं बनते। हमारा 2014 जारी है जी। दैट इज अ कपलेट शेक्सपियर हैड देम एट द एंड ऑफ द सीन। वो बुक पढ़ के कहता है असल में ये हैरी की लाइन है। तो कपलेट बेसिकली काफिया रदीफ जिनके मिलते हों वो दो मिसरे होते हैं उनके। तो कपलेट तो बेसिकली कपल कब या पोइटिक वर्स होती है बेसिकली। यस अ स्मॉल कप भी नहीं। तो ऑल फिलोसफी साउंड गुड। साउंड गुड भी देखो अच्छी सुनाई देती हैं अच्छी लगती हैं वही साउंड अगेन इस मीनिंग में आया। तो लुक का हमारा आंसर जाएगा। Are you suggesting that we play a trick on the clay to carry out your mumbo jumbo ideas? Again, mumbo jumbo, meaningless से, confusing से. तो yes, confused हमारा answer है. Confusing वैसे होता तो ज़्यादा अच्छा word था. Beautiful, sane या precise तो बिल्कुल भी नहीं है. I might damage, damage नुकसान पहुंचाना, harm it, spoil, lose या buy नहीं आएगा. Clay may be a man hidden in the junk of the world. Junk काट के बाद कूड़ा, rubbish का हमारा answer जो है वो ज़्यादा better आएगा. पहले भी आ चुका है जी. आई वॉन्ट टू क्विट एंड गो बैक टू सिलीनस। वो क्लाक कह रहा है तो क्विट छोड़ देना तर्क कर देना। तो टीच मूव क्रिएट या लीव। यस लीव हमारा आंसर है छोड़ देना। देन 2015 पे आते हैं जी। द बार्बर शॉप इज क्राउडेड विद स्टाफ। क्राउडेड भरी हुई है तो वॉइड तो खाली बेकार तो पैक्ड हमारा आंसर है। द स्कूल चिल्ड्रन आर अनरूली। अनरूली मतलब किसी रूल को वो फॉलो ही नहीं करते। तो गुड वाइल्ड या हार्ड वर्किंग में से हमारा जो है वो या सेंसिबल में से वाइल्ड ही करीब तरीन है। मिस
अमेरिका आई प्रज्यूम के था, आई थिंक, तो थिंक मींस वही गेस। योर फिशिंग टैकल, टैकल सामान, वही हमने पीछे पढ़ा इस इन द क्लोजेट सेफ एंड साउंड, ये ऐड के वर्ड्स हैं जो ऐड वो अखबार में देता है, तो टैकल सामान है जी, तो इक्विपमेंट आपका आंसर आएगा। लेटर्स टैक्टिक्स तकनीक होती है। 2015 पे आगे जी, आई एम टू गिव अप इन डिस्पेयर एंड गो होम, तो डिस्पेयर मायूसी है जी, तो हमारे पास आंसर आएगा इसका, यस इट इज मिजरी, करीब तरीन है। ग्रेविटी संजीत की है, करीब तरीन, वरना तो डिसअपॉइंटमेंट करीब तरीन था जो कि है ही नहीं। द प्लेनेट डेमोन्स्ट्रेट्स गुड फेथ इन ह्यूमन नेचर, डेमोन्स्ट्रेट्स शोज, दिखाता है वो एक अच्छा फेथ, तो डिस्प्लेस हमारा आंसर है। डिस्कार्ड तो छोड़ देना, डिनाई भी, किसी चीज को बेसिकली रद्द करना, लूजेस भी नहीं। आई वॉन्ट फॉर गेट दिस रूडनेस, रूडनेस मिसबिहेवियर है, गुस्सा है, तो इंसोलेंस, यस गुस्ताखी का मीनिंग करीब तरीन है, और यही आंसर था। ट्रीटमेंट मैनर या डेलिंग आंसर नहीं था। आई लाइक अ पूडल हेयर कट, पूडल वही मैंने बोला, पूडल डॉग से होता है जिसके कर्ली हेयर होते हैं, तो डॉग लाइक, कैट लाइक, रैबिट लाइक, हॉर्स लाइक में से करीब तरीन डॉग लाइक ही है। नेक्स्ट आते हैं जी 2016-17 के, ये इकट्ठे दिए हुए, तो रुक्सैना हैज एन असॉर्टमेंट, ये पहले भी आ गया असॉर्टमेंट सेट, एक कलेक्शन ऑफ शेल्स है उसके पास। आई एम डिटरमिंड टू टीच, डिटरमिंड मतलब पुरजम हूँ, बाउंड इनक्लाइंड रिजॉल्व, यस पुरजम, ऊपर वाले का सेट था असॉर्टमेंट का, तो इसका रिजॉल्व, रिनाउंस किसी चीज या अकीदे को तर्क कर देना, छोड़ देना। आई हैव फाउंड एग्जैक्टली व्हाट आई वाज लुकिंग फॉर, एग्जैक्टली एक्यूरेटली का आंसर होता है, तो रियली इवेंचुअली यस एक्यूरेटली ही आंसर है, बिल्कुल ठीक ठीक। हैरी लादर्स हिज फेस, लादर फॉर्म लगाना होता है, जैसे शेव करने से पहले जो चेहरे पर फॉर्म लगाया जाता है वो लादर करना कहलाता है, तो कवर्स विद फॉर्म का आंसर है। क्लेज फिशिंग टैकल वॉज सेफ एंड साउंड, सेफ एंड साउंड एक ईजी सा मतलब महफूज, तो इट इज सिक्योर हमारा आंसर है जी। 2018 पे आते हैं, एक्सपेक्टिंग अ लिटिल सैटरडे बिजनेस, एक्सपेक्टिंग तो करना, होपिंग हमारा आंसर है जी इजीली। देन शी गिव्स हिम एन एंग्री ग्लांस, ग्लांस एक झलक होती है, एक लुक होती है, तो ग्लिम्स हमारा आंसर है। आई शेल गो टू द बीच, बीच साहले समंदर है, बाजार, स्कूल और कोस्ट या ऑफिस में से, यस कोस्ट इज आवर आंसर। द सी वॉशिज अप समथिंग प्रिटी गुड, वॉश अप करना सी का, पानी के बहाव के साथ चीजें बहाकर साहले समंदर पर लेकर आना होता है, स्वेलो या इनगल्फ तो निगलना है, हमें बाहर निकालने का मीनिंग चाहिए, ड्राउंस भी डूबना है, तो इजेक्ट्स वहद है जो कि बाहर निकालने का यहाँ मीनिंग दे रहा है। देन 2018 पे हम क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं, यूथ इंटेलिजेंस नीड एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट जोश, एडवेंचर थ्रिल, एडवेंचर और थ्रिल दोनों करीब थे, इलेशन बहुत ज्यादा खुशी, विगर ताकत, तो थ्रिल जो है वो जोश खरोज का मीनिंग ज्यादा है, एडवेंचर ज्यादा रिस्की चीज होती है, इलेशन बहुत ज्यादा खुशी की तरफ जाना होता है, तो जोश जज्बे के लिए थ्रिल का वर्ड ही बेटर है। आई एम लुकिंग फॉर अ चांस टू टीच, चांस एक मौका, पॉसिबिलिटी, फ्रेजिलिटी होती है जी, कमजोरी, एबिलिटी भी नहीं तो क्लैरिटी तो आंसर है ही नहीं, तो एबिलिटी और हमें ये देख रहे हैं क्या आएगा, तो यस इट इज पॉसिबिलिटी। द वेरियस हेड्स एक्सप्रेस द क्वालिटी ऑफ बार्बर सोल, मतलब उसके रूह की क्वालिटी को, उसके मूड को एक्सप्रेस करती है, तो एक्सप्रेस बयान करना, रिजेक्ट, हाइड, इंडिकेट, यस इंडिकेट आएगा, कंसील तो छुपाना होता है जी। 2019 के जो हैं जी, रिसेंटली जो हुए, आई वुड लाइक पूडल हेयर कट, पूडल कर्ली होते हैं, वो डॉग से ही असल में लिया गया, उसके भी कर्ली सवाल होते हैं, स्ट्रेट सीधे, प्लेन भी नहीं, वेवी, लहरदार भी नहीं, कर्ली और वेवी करीब तो है लेकिन कर्ली बेसिकली डायरेक्ट आंसर है। क्लार्क्स फिशिंग टैकल वाज इन द क्लोजेट, टैकल पहले भी आ गया जी, टैकल गेयर, साजो सामान का मीनिंग है, तो इसका कर्ली था तो इसका गेयर है। अ फ्यू पीपल हु आर वेल ऑफ, वेल ऑफ पहले भी आया है, रिच का मीनिंग होता है अमीर का, तो रिच हमारे पास मौजूद है। तो दे आर मैनी ओर्स एंड, ओर्स एंड होते जी मिली जुली अशिया, एक मोटले असॉर्टमेंट ऑफ थिंग्स होता है, मतलब मुख्तलिफ किस्म की अशिया का एक मजमूआ होता है, कॉप्सिस भी नहीं है, लाशें वगैरह होती हैं, डेड बॉडीज, फ्रेगमेंट्स टुकड़े होते हैं, एडिबल्स खाने की चीज़ें, बुक्स, तो फ्रेगमेंट्स ही करीब तरीन आंसर हो सकता है यहाँ, कोई मिली जुली अशिया के टुकड़े। नंबर फिफ्थ है जी 2019 से ही, ही वॉन्ट्स टू बाई अ प्रेजेंट फॉर हिज मदर, प्रेजेंट आपको पता है ये तोहफा होता है, गिफ्ट होता है, तो इट्स गिफ्ट। आई गिफ्ट में हो तो वॉच भी सकती है, चेन भी सकती है, लेकिन असल डायरेक्ट मीनिंग गिफ्ट ही है। आई वॉन्ट फॉरगेट हिज रूडनेस, रूडनेस गुस्ताखी, तो गुडनेस भी नहीं, काइंडनेस भी नहीं, फॉन्डनेस शौक होता है, इम्पर्टिनेंस असल में गुस्ताखी का मीनिंग है। देखें यहाँ पर एक टेक्निक सीख रहे हैं कि चलो मैचिंग नहीं हुई तो डी मैचिंग सही, कि रूडनेस गुस्ताखी है, गुडनेस काइंडनेस या फॉन्डनेस तो नहीं है, इम्पर्टिनेंस का अगर किसी को मीनिंग नहीं भी आता तो ही नोज ही और शी के बेसिकली यही हो सकता है, क्योंकि पहले तीन तो हो ही नहीं सकते। ऑन द टॉप ऑफ इट दे आर अनरूली, अनरूली गुस्ताख जो किसी रूल को फॉलो नहीं करते, अनडिसिप्लिन टाइप के हैं, तो यस आवर आंसर इज
undisciplined. So that was all from the previous papers, its vocabulary practice. I do hope कि आप इसको दोबारा खुद से बैठकर करोगे. वीडियो को आपको रोक भी सकते हैं जहाँ जहाँ आप चाहते हैं कि आप खुद से पहले गेस करें और देन आप आंसर मेरी तरफ से जो दिया गया वो देख सकते हैं. सो लेट अस हैव सम फॉलो अप स्टूडेंट्स. आपको करना क्या है, गो थ्रू द समरी एंड अंडरस्टैंड द इवेंट्स ऑफ द प्ले. पूरी समरी को पढ़ें, इवेंट्स को अंडरस्टैंड करें ताकि आपको आंसर याद रखना आसान हो. लर्न शॉर्ट आंसर्स बाय हार्ट, और जाहिर है शॉर्ट आंसर्स काफी इंपॉर्टेंट है आपके एकेडमिक्स के लिए, आपके पेपर के लिए. तो बड़े अच्छे तरीके से याद करने, याद याद करके, बल्कि मैं कहूंगा कि आप उनको लिख लिख कर भी देखें. और देन प्रैक्टिस सिनेम एक्सरसाइज, जॉइंट पे सिनेम एक्सरसाइज दी गई है उसको प्रैक्टिस करें. और एक काम जरूर करें कि आपके पास कोई हेल्प बुक है उसमें जो सिनेम की प्रैक्टिस दी गई है उसको भी सॉल्व करें, और उसका जो सोल्यूशन वहां दिया हुआ है उससे देन अपने आंसर्स मैच करें, और वीडियो से आप डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स और उसके एक्सरसाइज को मजीद भी देख सकते हैं. सो थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स. आई डू होप यू वुड हैव लर्नड. And if you have any question, you can ask directly from me, and you can ask from your teachers. So, best wishes, students. Thank you very much.